फैक्ट नंबर 1, सांप अपनी आंख खोलकर सोते हैं। फैक्ट नंबर 2, जेलीफिश एक ऐसा जीव है जिसमें दिल और दिमाग दोनों नहीं होते। फैक्ट नंबर 3, चूहे और घोड़े कभी उल्टी नहीं करते। फैक्ट नंबर 4, ऑक्टोपस ही एकमात्र ऐसा जीव है जिसमें 3 दिल, 9 दिमाग और नीला खून होता है। फैक्ट नंबर 5, हमिंग बर्ड दुनिया का एकमात्र ऐसा पक्षी है जो आगे और पीछे दोनों तरफ से उड़ सकता है। फैक्ट नंबर 6, घोंघा एकमात्र ऐसा जीव है जो 3 सालों तक सो सकता है। फैक्ट नंबर 7, शुतुरमुर्ग की आंख उसके दिमाग से बड़ी होती है। फैक्ट नंबर 8, उल्लू अपनी गर्दन को 247 डिग्री तक घुमा सकते हैं। फैक्ट नंबर 9, कुत्ते इंसान से तेज देखते हैं लेकिन वो रंगीन नहीं देख पाते। फैक्ट नंबर 10, कुत्ते इंसानों की तरह सपने देख सकते हैं।